हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों, ये महिंद्रा अल्फा गाड़ी है और इस गाड़ी के पहिए से आवाज़ आ रही थी भाई, फ्रंट व्हील से। तो आपकी गाड़ी के पहिए से फ्रंट व्हील से आवाज़ आ रही हो तो आपने क्या करना है, अपनी गाड़ी का हैंडल खोल लेना और उसके बेरिंग चेंज करवा देने हैं। आपकी गाड़ी के हैंडल से आवाज़ आ रही हो तो आपने इसमें कुछ भी नहीं करना है, आपके हैंडल के बेरिंग को चेंज करवाना है। और कप कौन जो होते हैं उनको देख लेना, कभी वो दागी नहीं हो चुकी हो। अगर वे दागी हो चुकी है, निशान पड़ चुके हैं, कट चुके हैं, तो आपने उनको भी चेंज करना है। तो ऐसी ऑटो लाइन की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप रेगुलर चैनल से जुड़े रहें। इस वीडियो को देखकर आप घर बैठे अपने बेरिंग भी चेंज कर सकते हैं भाई। कुछ भी पूछना हो आप हमें कमेंट करना, फ्री ऑफ कॉस्ट आपके कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा, आपका सोल्यूशन किया जाएगा।